ਰੁਪਿੰਦਰ ਭਾਈ ਵੇਖ ਲਓ ਜੇ ਬਣਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਗੱਲ। ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਪਲੀਜ਼ ਕਰਦਾ ਕੁਝ ਯਾਰ, ਕੱਪੜੇ ਸੈੱਟ ਕਰ ਲਓ ਯਾਰ, ਡੀਨ 'ਚ ਚੱਲੇ ਯਾਰ। ਮੇਰੀ ਕਮੀ ਸਰ? ਯੈਸ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਮਾਰਨਿੰਗ ਸਰ। ਇਹ ਹੋਸਟਲ ਦੇ ਮੁੰਡੇ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕਮਰਿਆਂ 'ਚੋਂ ਸ਼ਰਾਬ ਦੀਆਂ ਬੋਤਲਾਂ ਮਿਲੀਆਂ ਨੇ। ਕੀ ਸੁਣ ਰਿਹਾ ਮੈਂ? ਨਹੀਂ ਸਰ, ਸ਼ਰਾਬ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ, ਬੋਟਲਸ ਮਿਲੀਆਂ ਨੇ ਪਰ ਉਹ ਖਾਲੀ ਸੀਗੀਆਂ ਸਰ। ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰੀ ਵਾਰਨਿੰਗ ਦੇ ਚੁੱਕਿਆ, ਸੁਧਰਨਾ ਨਹੀਂ ਹੋਏ? ਸੌਰੀ ਸਰ, ਅੱਗੋਂ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ ਕੋਈ ਵੀ ਐਵੇਂ ਦੀ ਗਲਤੀ। ਸੌਰੀ ਸਰ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਮਾਫੀ ਦੇ ਦਿਓ, ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸਰ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨਾ ਕਿ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ 'ਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਕੁਛ ਵੀ ਅਲਾਊਡ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ। ਕਿਹਦੇ ਕੋਲ ਸੀ ਬੋਟਲਸ? ਸਰ ਇਹਦੇ ਬੈਗ 'ਚ, ਦੇਖੋ ਇੱਧਰ, ਦਿਖਾਓ। ਚੀਫ ਵਾਰਡਨ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਸੀਗੇ ਮੇਰੇ, ਅਸੀਂ ਫੜੀਆਂ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬੋਤਲਾਂ। ਕੀ ਗੱਲ ਬਈ, ਬੈਗ ਇਸ ਕੰਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣੇ ਉੱਥੇ? ਸਰ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਫਾਲਟ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਬੋਟਲਸ ਕੱਲ੍ਹ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਸੀਗਾ, ਬੋਟਲਸ ਮੇਰੀਆਂ ਨੇ। ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸਰ, ਮੇਰੀਆਂ ਬੋਤਲਾਂ, ਐਵੇਂ ਝੂਠ ਮਾਰੀ ਜਾਂਦਾ ਜੀ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਬੈਗ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਕੱਲ੍ਹ। ਸਰ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਕਲਾਸਿਸ ਲਗਾ ਰਹੇ ਸੀਗੇ, ਬੋਟਲਸ ਮੇਰੀਆਂ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਜੋ ਪਨਿਸ਼ਮੈਂਟ ਦੇਣੀ ਹੈ ਫਾਈਨ ਲਗਾਉਣਾ ਸਰ, ਮੇਰੇ 'ਤੇ ਐਕਸ਼ਨ ਲਓ। ਸਰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹਿਰੀ ਬੰਦਾ ਹੈਗਾ ਇੰਨੀਆਂ ਬੋਤਲਾਂ ਗਟਕ ਸਕਦਾ? ਚੁੱਪ ਓਏ। ਸਰ ਬੋਟਲਸ ਮੇਰੀਆਂ ਨੇ ਸਰ, ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ, ਜੋ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਫਾਈਨ ਲਗਾਉਣਾ ਐਕਸ਼ਨ ਲੈਣਾ ਸਰ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਲਓ। ਸਰ ਬੋਤਲਾਂ ਮੇਰੀਆਂ, ਐਵੇਂ ਝੂਠ ਬਿੰਦੇ ਯਾਰ, ਕੀ ਬਕਵਾਸ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ? ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀਆਂ, ਤੂੰ ਥੋੜੀ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ। ਨਹੀਂ ਤੈਨੂੰ ਸੱਚ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੀ ਬਕਵਾਸ ਕਰੀ ਜਾਂਦਾ? ਤੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਤੂੰ ਇਕੱਲੇ ਨੇ ਮੇਰੀਆਂ ਬੋਤਲਾਂ? ਤੂੰ ਹੋ ਜਾਓ, ਕਮਾਲ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਤੁਸੀਂ, ਦੋਨੋਂ ਝੂਠ ਬੋਲ ਰਹੇ ਸਰ। ਝੂਠ ਮਾਰੀ ਜਾਂਦੇ ਐਵੇਂ, ਬਾਹਰ ਜਾਓ ਤੇ 5 ਮਿੰਟ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਫੈਸਲਾ ਕਰਕੇ ਦੱਸੋ ਕਿ ਬੋਟਲਸ ਕਿਸ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਤਿੰਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਲਜ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕਰ ਦੂੰ। ਜੀ ਸਰ, ਮੈਂ ਵਾਰਡਨ ਸਰ ਰੱਖੋ ਉੱਧਰ। ਇੱਧਰ ਆ। ਜਦ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਅੰਦਰ ਬਕਵਾਸ ਕਰਨ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈ? ਕੀ ਬਕਵਾਸ ਕੀਤੀ ਹੈ ਪਿੰਦੇ? ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਹੈ ਬੋਤਲਾਂ ਮੇਰੀਆਂ, ਮੈਂ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਵਿੱਚ ਟੰਗ ਨਾੜਾ। ਬਈ ਮੈਂ ਪੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਯਾਰ ਬੋਤਲ, ਇੰਨੀ ਕੁ ਪੀਣੀ ਨੂੰ ਪੀਣਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ? ਯਾਰ ਜਦੋਂ ਪੀਤੀ ਹੈ ਨਾ ਯਾਰ, ਪਿੰਦੇ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ? ਫਾਲਤੂ ਬਕਵਾਸ ਨਾ ਕਰ, ਮੈਂ ਹਲੇ ਵੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ, ਤੂੰ ਵੀ ਸੁਣ ਲੈ ਕੰਨ ਖੋਲ ਕੇ। ਬਹੁਤੇ ਉੱਥੇ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਨਾ ਹੀਰੋ ਬਣਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ। ਮਾਰਲਾ ਬਈ ਮਾਰਲਾ, ਤੈਨੂੰ ਮਾਰਨਾ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਨਾ, ਮਾਰਲਾ ਹੋਰ ਮਾਰਲਾ, ਉੱਥੋਂ ਡਾਂਗ ਚੱਕ ਸਿਰ 'ਚ ਮਾਰ, ਸਿਰ ਪਾੜ ਦੇ ਮੇਰਾ। ਮੈਂ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਮਝਾ ਰਿਹਾ, ਨਾ ਤੰਗ ਕਰ, ਜਵਾਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੋ ਤੈਨੂੰ ਬਾਰ ਬਾਰ ਸਮਝਾਵਾਂ, ਠੀਕ ਹੈ? ਉਹ ਤਾਂ ਪਾਗਲਪਨ ਕਰਨ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਭਾਈ ਦੇਖੋ, ਹਮਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ਆਪ ਯਹਾਂ ਪਰ ਕਿਸ ਕਾਮ ਕੇ ਲਿਏ ਆਏ ਹੋ, ਆਪ ਦੋ ਪੇਪਰ ਦੇ ਲੋਗੇ, ਆਪਕੋ ਡਿਗਰੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ, ਆਪ ਵਹੀ ਕਰੋ ਨਾ, ਹਮਕੋ ਕਿਆ? ਤੁਸੀਂ ਡਿਗਰੀ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ, ਆਪਣੀ ਫਿਕਰ ਨਹੀਂ, ਉੱਧਰ ਬੈਠੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੀ ਹੀ ਕਰ ਲਓ। ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਤਾਏ ਤੋਂ ਆਪਣੀ ਪਹਿਲੀ ਚੁਰਾਣੀ ਉਹਦੀ ਹੀ ਕਰ ਲੈ, 75% ਲੈ ਕੇ ਪਾਸ ਹੋ ਜਾਣਾ। ਬਾਈ ਤੇਰੇ ਵੀ ਮਾਂ ਪਿਓ ਹੈਗੇ ਆ, ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਫਿਕਰ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਦੱਸੀ ਇਹਨਾਂ? ਮੈਂ 1 ਸਾਲ ਰੈਸਟੀਗੇਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿੱਦਾਂ ਗੱਲ ਕਰਨੀ। ਤੁਸੀਂ ਫਸੇ ਨਾ ਚੱਕ ਇਸ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਮਾਰਨੇ। ਰੈਸਟੀਗੇਟ ਹੋਇਆ ਨਾਲੇ 1 ਸਾਲ ਪਿੱਛੇ, ਤੈਨੂੰ ਤਾਂ ਸਗੋਂ ਦੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਿਹਨਤ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਘਰਦਿਆਂ ਲਈ। ਪਿੰਦੇ ਤੇਰਾ ਡੰਗਰ ਦਿਮਾਗ ਕਦੇ ਤੈਨੂੰ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਯਾਰ। ਮੈਂ ਡੰਗਰ ਹੀ ਹਾਂ ਬਈ, ਉੱਧਰ ਸੁੱਖੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਵੱਲ ਬੋਲਿਆ ਨਾ, ਸੁੱਖੇ ਨੂੰ ਬੋਲਿਆ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਖੜ ਕੇ, ਮੈਂ ਡੰਗਰ ਹਾਂ। ਆਪਾਂ ਇਹਨੇ ਨਾਲ ਖੜਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਡੰਗਰ ਹਾਂ ਬਈ, ਮੇਰੇ ਕਰਕੇ ਖੜਦੇ ਪਿਓ, ਨਾ ਦਿੰਦਾ ਤਾਂ ਨਾ ਮੈਂ ਨਾ ਖੜੋ। ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਸਮਝਾਈ ਸੀਗੀ, ਮੇਰੇ ਚੱਕਰਾਂ 'ਚ ਨਾ ਪੈ ਨਾ ਪੈ। ਮੇਰੀ ਪਿੰਦ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸੁਣ, ਗੱਲ ਨੂੰ ਸਮਝ, ਜੇ ਆਪਣਾ ਨਹੀਂ ਸੋਚਣਾ, ਸਾਗਰ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਐਡੀ ਦੂਰ ਪੜ੍ਹਨ ਇੱਧਰ, ਠੀਕ ਹੈ? ਉਹਨਾਂ ਪੜ੍ਹਨੇ ਲਿਖਣੇ ਵਾਲਾ ਮੁੰਡਾ ਨਾ ਖਰਾਬ ਕਰ ਉਹਨੂੰ। ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਗੱਲ ਸਮਝ, ਮੈਂ ਐਕਸੈਪਟ ਕਰ ਰਿਹਾ,
हाथ जोड़दा, जिद्दां मर्जी समझ लै, बेनती समझ लै, मैं मान रहा मेरिया बोतलें मैं एक्सैप्ट कर रहा बिच ना बोल, ठीक है? इदीप तुसी ना तू की कर लेवा पता है, जिद्दण दा आया मैं यूनिवर्सिटी च, तू की करन गया सी अंदर? बोल। हम अंदर बोल आए कि बोतल हमारी थी। तू को बोल रहा बोतला तेरी है? यार सागर बुझो क्या भाई, एक बात बोले, स्कूल में नाम दिन भर किताबों में ही घुसे रहते थे, घर आने के बाद फिर घर से नहीं निकलते थे, ना हमको कोई अपना समय दे पाया, ना हम किसी को अपना दोस्त बना पाए। जब कॉलेज आ रहे थे तो सोचे स्कूल में ना सही कॉलेज में तो दोस्त जरूर बनाएंगे, और कहीं सुने भी थे कॉलेज के जो दोस्त होते हैं ना वो जिंदगी भर साथ रहते हैं। पागल है यार सागर, और आपको पता है हम जितना आपके बारे में जाने अब हमको अच्छे इंसान लगे, और एक बात बोले, सभी दोस्त एक जैसे नहीं होते, यार पूरा पीती भी नहीं थी। ओ नहीं यार पिंदे होए, सॉरी, इमोशनल करके रखता है यार, इमोशनल। हाँ वही। और एक और बात बताएं, उन्होंने हमें सिर्फ हॉस्टल से रेस्ट्रिकेट किया, कॉलेज से नहीं। सिर्फ हॉस्टल से कटे, कॉलेज तो नहीं कटे यार। ए भाई खचरा बंदा, ए शुरू तो ही साला इधर रहा। तो ही बहुत तेज हो, मैं लाया साव यार। तेज तो तेरा थप्पड़ सी भाई। रुआ के ही रखता, पिंदे तेरे तो जोर ते वजह से ना थप्पड़। टी टी करी इंदा कान। हाँ पर एक गल है, इदा दे रूममेट नहीं मिले थप्पड़ खाने वाले थोड़े वर्गे। मैनू एक गल नहीं समझ लगी कि बॉटल से कंप्लेंट की कि ना, क्योंकि आज तक कभी यूनिवर्सिटी चेकिंग हुई नहीं है। चल कोई नहीं, तू अपना समान समून पैक कर, फिक्र ना करी, डिप्टी नू कह के तेरा कोई हिला करवाना, तू टेंशन ना ले, मैं कर दा कुछ। करो करो करो, बाहर रहन दी तैयारियां करनी पैनिया, क्योंकि राजवीर नाल यारी ला के ना यूनिवर्सिटी च रहना तो बड़ा ही औखा। की गल, आपां नू पै गई आदत कुत्तिया तेरा झुंड च दौड़ने दी? हां होस्टल च बाहर गया हले, आदे गुस्से करके ना सारा फ्यूचर ना खराब करा दी जवाक दा। यार फ्यूचर फ्यूचर तो रब देखदा हुंदा, बंदे कदों तो रब बनन लग गए? ताही तो रब आप आया कहन, फ्यूचर संभालो आप अपना। और चलो इफ साइड हो जाओ, ओके है ना कि प्रेसिडेंट साहब ने काम बहुत है, थारा की तरिया बिल ले को नहीं समझे, साइड में हो जाओ। रह लेंगा साढ़े बिना, इधर देख भाई, एक गल दसा, मैनू ये लगता भी इन्हू एक पैग ला लेना चाहिए सी। मैं तो कह रहे थे कट ही दिता इन। सत श्रीकाल भाई। सत श्रीकाल, हो ठीक है? सत श्रीकाल। सत श्रीकाल, मेरी गल सुन, ये है सागर, इनू हफ्ता अपने नाल एडजस्ट कर ले। कोई चक्कर ही नहीं भाई, ठीक है? हाँ हाँ, बाकी दी होस्टल च वापसी दो चार दिन च करवा देना, कोई चक्कर ही नहीं, ठीक है? ये इदा नहीं है, जिदा तू मैनू है ना उदी ये है,
कोई दिक्कत नहीं आती, ठीक है? बाहर नजारे अंदर नालों तंगी तो नहीं आती बई कोई ना। तू तू चल, मैं कहना इन्हू भी लै चलना। ले जा मैं तो कहना लै पर आ जा फिर बाई नाल भी रहना किसी ने। हाँ बाई भी लै चल, टेंशन ना लई। ठीक है ठीक है, फिर मैं फोन लाऊ। ख्याल रखिए, कोई काम आ जरूरी। ठीक है, फोन फोन करता रही जाके। हाँ भाई साल ला लेना। बाहर तो जा रही थी। कितों आ तू वैसे? यूपी से। अच्छा, पतंदरा कीती तो जट्टा वाली है। कहो ना कहो ये, अरे देख ला सिपास यार, वही लग गया रे ना। तुम गुस्से क्यों हो जाते बार बार? सभी सामने ऐसे करते, फिर फ्लैट पे जाके हेलो सागर जीवन। ऐसे तुम वही हो ना जो पिंदा के साथ घूमते हो? हाँ हाँ, साचे पिंदे का लवर। हाँ है। हाँ ये कब हुआ? उसको पहली बार मैंने कॉलेज में देखा था ना। हाँ। उसके बाद क्लास में इंट्रोडक्शन भी हुआ। हाँ। था तब से, पर वो है कि मुझे देखता ही नहीं है। क्या चक्कर क्या उसके साथ? बात नहीं लगता होना, ताणी देखता। हाँ हम पूछ लेंगे उससे एक बार। एक बार पूछना प्लीज। ठीक चल भाई, मैं कटी ले। ठीक है ठीक है। क्या कांड करके आ रहे हो? नहीं कांड नहीं किए थे, वो हमारी छोटी सी बात। ठीक है चलो रूम पे बात करते, लेट हो गया। चलो। हाँ जी चलो। पिंदा हॉस्टल में होगा? हाँ हाँ हाँ। हो डिप्टी भाई, किद्दा? ओ की हाल है? कैम हो? वधिया वधिया, तू सुना। दो सैंडविच दे दो, दो कॉफी दे दो। कॉफी आ दे दो भाई, जोड़ी पीछे पई है नेस्कैफे। नेस्कैफे होगी मेरे कोले, और केड़ी है? हाल है दे दो भाई, दे दो। मिठा घट पायो बींदे च। हुण तां पाता मैं। होर फिर? होर वधिया भाई। तेरे नाल दा किथी है? नाल दे भाई आई जांदे कमरे च। हाय हाउ आर यू? ओ एक मिनट खड़ जा, खड़ जा पिछो। की गल है यार तेनू, की प्रॉब्लम की है? दिक्कत तो तू मौज मेरी जिंदगी में आया। ओ डिप्टी भाई समझा यार इनू। जीवन देख ला आसे पासे यार। डिप्टी तुझे तो पता ही है, फिर क्यों ऐसे कर रहा है? तेरा नाम की है? पिछो के गल कर, नाम की। माय नेम इज जीवन, सब मुझे प्यार से ऑल ओवर गिवन बुलाते हैं। पिछो मेरी सुन गल ध्यान ना, मैं तेनू कोई प्यार प्यूर नहीं करता, ठीक है? जे अज तो बाद तू किसी नु दस्या कि मैं पिंदे नु प्यार करदा, पिंदे नु प्यार करदा, तां मैं चपेड़ा मारू भी तेरे कन्न ते। पर पिंदा तुझे तो पता है सब। ओ यार पिछे ओ साला तेतर खंबिया करदा की है, वारी वारी उत्ते चढ़ी जांदा भाई, समझा यार इनू। यार समझ नहीं आउंदी तेनू? जावड़ा यार। ओ जा भरावा, लो पी लिया भाई यार इने। चल छड्ड यार। हेलो ओ भाई किथे हो यार, आ जाओ इत्थे खड़ा मैं भाई डिप्टी दी हट्टी ते। अच्छा पारक होना आ गया? कौन भाई? दो चॉकलेट दे, राजवीर भाई से। ओ इत्थे बुला ला भाई नू, मेनू काम है थोड़ा जा। ओ भाई पारक च मिलूंगा तो। बुला ला यार। ओ भाई उत्थे जाना पैना। चल मैं आ गया फिर उत्थे। आ पैसे दस दियो, राजवीर भाई तुहानू दे दूंगा। ठीक है ठीक है जी। हम एक काम करते हैं, उसके लिए भी कुछ ना कुछ ले लेते हैं। आप एक काम करो, आप जाओ मैं आती हूँ। ओके बाय। अरे पिंदा जी। ओ कैसे किवें हो? मैं बढ़िया जी, तुसी दसो। मैं भी बढ़िया, और क्या कर रहे हो यहाँ पर? मैं कुछ नहीं, सैंडविच खा रहा हूँ, तुसी दसो। सैंडविच खा रहे हो? अकेले खा रहे हो? आयो तुसी भी आयो। दो पहले ही मंगवा के रखे थे आपने, घर में नहीं, कमाई कर रहे हो? नहीं नहीं, होना था किन्ने हाँ ना तो दिया है ना, मतलब हाँ खाओ मंच चॉकलेट। थैंक यू। और क्लासेस खत्म होगी आपकी? हाँ क्लासेस चल रही हैं, तुझे दसो। क्लासेस चल रही हो तो से इतने वेट कर रहे हो? मुझे अभी भी लग रहा है आप वेट कर रहे हो किसी का, ऐसे ही दिल रखने के लिए मेरे को बोल रहे हो। नहीं नहीं, वो दोस्त वेट कर रहे हैं मेरा पार्क च। अच्छा ते आप उधर चलिए। आपके वहाँ दोस्त नहीं होंगे? आप साइड पे बैठेंगे, उन्हें कोई इशू नहीं होगा? नो नो पक्का पक्का। चलो फिर चलो। पिंदे ओए पिंदे, ऑल ओके? बस चल रहा कॉलेज पढ़ाई वगैरह, इंग्लिश थोड़ा जहा है, कह दोगे तुम? राजवीर भाई का फोन है। हेलो भाई, दोस्ता को खड़ा आ गया। चल आजा पार्क वाल आजा, मैं वेट कर रहा हूं। दो मिनट वेट करो, आ गया मैं।
ਬਈ ਮੈਂ ਆਈ ਇੰਨਾ ਇੱਧਰ ਬਸ 2 ਮਿੰਟ ਚ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਾਫੀ ਸ਼ਾਪ ਤੇ ਸੀਗਾ ਚੱਲ ਆ ਜਾ ਫਿਰ ਛੇਤੀ ਆ ਜਾ ਠੀਕ ਆ ਜਾਓ ਚਲੇ ਆ ਜਾਓ ਪਾਰਕ ਚ ਬੰਨੇ ਹਾਂ ਸਾਗਰ ਹੈਲੋ ਭਾਈ ਕਹਾਂ ਆਪ ਮੈਂ ਪਾਰਕ ਵੱਲ ਸੀਗਾ ਅੱਛਾ ਹਮ ਗੇਟ ਨੰਬਰ 2 ਕੇ ਪਾਸ ਤੇ ਆ ਰਹੇ ਥੇ ਚੱਲ ਆ ਜਾ ਪਿੰਦਾ ਵੀ ਆਣ ਲੱਗਿਆ ਤੂੰ ਵੀ ਆ ਜਾ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਪਿੰਦਾ ਵੀ ਆ ਰਹਾ ਠੀਕ ਹੈ ਹਮ ਆਤੇ ਹੈ ਬਸ 2 ਮਿੰਟ ਮੈਂ ਆਤੇ ਹੈ हेलो इसका जी मतलब मैम गुड मॉर्निंग गुड मॉर्निंग सागर तुम पंजाबी सीख रहे हो बस अब धीरे धीरे सीख ही लेंगे समझ जाते हैं बस बोलना और पढ़ना सीखना चाहते हैं पर तुम पंजाबी सीख क्यों रहे हो आपके लिए हमारा मतलब है कि आप क्लास में एक बार पंजाबी और हिंदी में समझा देती हैं लेकिन जब हम पूछते हैं तो दोबारा हमको हिंदी में समझाती हैं इसलिए ओ आई सी पर तुम अभी कहाँ जा रहे हो बस हम बस पार्क तक जा रहे थे वो हमारे दोस्त लोग वहीं इंतजार कर रहे हैं ना तो हम इकट्ठे चलते हैं मुझे ब्लॉक नंबर 1 जाना है और कोई काम नहीं है आपको ये ऐसे ऐसे आपको काम करवा लो बस यार तुसी इतना करो मैं और ये वेट कर रहा साले दोनों जने आशिकी करने लगे हुए मेनू रख लो वैसे काम वास्ते तुसी मतलब कोई भी बैग चकना हो कोई भी काम हो मतलब चाह लेके आनी कोल्ड ड्रिंक लेके आनी बस मेनू को पिंदे जा चाह लेके आ चाह ले आऊंगा पिंदे जा बैग चक के लिया तो बैग ले आऊं मतलब सारे काम करूंगा मैं थोड़े एक मिनट हेलो मैम बुला रही यार मैम को बोल दे मैं जसप्रीत मैम के पास से प्लीज 5 मिनट में आ रही हूँ प्लीज ना मैम को बोल दे मैं आ रही हूँ यार रहने दे रुक जा यार मुझे जाने रुक जा मैम बुला रही है प्लीज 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 करी दो मैं आपसे कल मिलती हूँ 5 मिनट बाद मिलती हूँ मैं 5 मिनट बोल रही हूँ कल मिलती हूँ मैं आपसे ठीक है ओके बाय बाय फिर हट परो क्या हरकतें कर रहा है ये किया हेलो भाई होगी आज की तोड़ी तेरे मगर हो ओ मेरे मगर आ शकल देखी अपनी गंज पुना तेरे सिर ते आया होया ते कह रहे हो ओदे पीछे लगा होया ओ किथे मॉडर्न कुड़ी तू पेंडू ओ किथे टीसी वाला बेर पूरा एन टीसी वाला बेर जड़ा हैगा ना मैं ही लाऊंगा देखियो प्यार किधर दी होके जा रहा उड़ा उठ बेच दी होके जा रहा इतनी तो उपज हो रही हो प्रेम दी जड़ा कर रहा उड़ा सिख रहा इशिका मैडम करके ओ जा ओए असी कादे काम दे पंजाबी जे तेनू किताब तो पंजाबी सिखनी पे मैं सिखांदा तेनू पंजाबी ओ नहीं तू जाना इशिका नू बस गाना सुनाना है पंजाबी च जदी फ्लैट देखी तू तै गाना गाना मैं ऊंट ते चढ़ के आऊं बलिए तू भालू दे उत्ते बह के आई नी नी जट ऊंट ते बह के आऊ कुड़िए बालू बह क्या था तू भालू ते बह के आई नी मैं ऊंट ते बह के आऊं बलिए तू तू क्या भालू उत्ते नी चढ़ी तू भालू ते बह के आई कुड़िए बैठ के मैं कबूतर तेरे कोल भेजूंगा ते तू तोते हाथ चिट्टी फड़ाई कुड़िए मैं तोता तेरे कोल भेजूंगा तू कबूतर पहुंचाएगी पहुंच गई होगी होगी फ्लैट होगी इशिका जदे जदी फ्लैट हो जानी भाई फ्लैट तो जीवन होया है मतलब पिंदा के प्यार में पूरी तरीके से वो गिर गई है गिर गया है वो जो भी है मैं तो कहंदा ही सी देख लियो कात अपनी मैं टीसी वाला बेर लाऊंगा जिद्दा तू चिकना बन के घूमदा ना तेनू तो जीवन वर्ग की टक्कर नहीं भाई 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 हम कह रहे ना परम सुख देगी वो मतलब जो भी है इदे जीवन च जीवन ने आके दा पूरा जीवन सुधार देना मैं ला लिया ठीक है भाई साडे बारे तुसी पूछ लिया तोड़ी सहेली कौन है मेरी सहेली ओ वेख तेरी भाभी पेंदे धमाके हुए
आजा फिर मिलाऊंगा। अभी तो कराटे मार रही है। आया। आई होप आप लोगों को हमारी वेब सीरीज सेमेस्टर वन का पांचवा एपिसोड अच्छा लगा होगा। अभी आगे आने वाले एपिसोड में बहुत कुछ बाकी है, बहुत सारा एंटरटेनमेंट, बहुत सारा रोमांस, बहुत सारा एक्शन थ्रिल। और हमारी वेब सीरीज देखने के लिए फ्लिक्स मीडिया सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगला एपिसोड मतलब 6th एपिसोड आ रहा है 6 जनवरी को। थैंक यू।